अच्छा, जी पेंट जो आरटीआई में खुलासा हुआ है इसमें ये दिखाया गया है कि जिस टाइम पर बर्गर से पेंट दिखाया गया, लेकिन यहाँ तो आप देख सकते हैं जो इसकी पुताई की हालत आप स्वयं ही देख सकते हैं क्या हालत है। सारा पेंट उतर गया है और केवल एक चूना में मिट्टी मिलाकर वो डाल दी गई है, पुताई कर दी गई है, ना उसमें फेविकॉल मिलेगा, सब पुताई उतरी पड़ी है, आप स्वयं ही देख सकते हैं। और जो पानी का टैंक रखा गया दिखाया गया है 700 लीटर सिंटेक्स, जिसकी कीमत लगभग 7,000 रुपये दिखाई गई है, वो भी केवल 500 लीटर का टैंक और हिमगिरी कंपनी का लगाया गया है। और इसके अलावा भी जैसे खिड़कियां हैं, खिड़कियों में दिखाया गया कि साल की लकड़ी लगाई गई, जबकि इसमें आप देख सकते हैं कि 2 सूत की प्लाई से ये रिपेयर करके लगाई गई है, जिसमें कोई साल की लकड़ी दर्ज निशान दिखाई नहीं दे रही।